हमें लगता है कि गर्मियों में हमारे डॉग्स को बेड नहीं चाहिए, जबकि ऐसा नहीं होता। डॉग को बेड हमेशा हर सीजन में चाहिए होता है। हैबिट बनाने की बात है, बहुत बारी लोग बोलते हैं हम बहुत महंगा बेड लेके आए थे अपने डॉग के, लेकिन हमारे जो डॉग है उसने उसे फाड़ दिया। सबसे ज़्यादा वो टाइम स्पेंड करेंगे वो अपने बेड के ऊपर सोना पसंद करते हैं, लेकिन उनकी हैबिट कैसे बनानी है, आज मैं हैबिट बनाने की बात करूंगा। डॉग बेड को क्यों फाड़ देता है उसका सोल्यूशन भी दूंगा आपको। जब हम डॉग लेके आते हैं तो हमें डॉग को बेड के ऊपर डेफिनेटली रखना चाहिए, उसको फ्लोर पे नहीं रखना चाहिए। उसकी शुरू से हैबिट होनी चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि बेड की वैल्यू है। हम लोग क्या करते हैं, अक्सर डॉग के आगे बेड रख देते हैं, डॉग को उठा के बेड के ऊपर रखते हैं और वहां से चले जाते हैं। डॉग जब फ्री टाइम में होता है तो वो उसको फाड़ना शुरू हो जाता है, उसको लगता है शायद ये